दादी और बंदर दूर दूर से बर्फ इकट्ठा करते हैं और मिलकर एक आइस हेलीकॉप्टर बनाते हैं। धीरे धीरे हेलीकॉप्टर तैयार हो जाता है और दोनों उसमें बैठकर शहर की ओर उड़ते हैं। शहर पहुंचकर दादी लोगों को हेलीकॉप्टर में बिठाकर उन्हें घुमाती हैं। सब बहुत खुश होते हैं। घुमाने के बाद दादी सभी को नीचे उतार देती हैं और फिर बंदर के साथ बर्गर खाने लगती हैं। तभी एक शरारती भालू आता है और हेलीकॉप्टर में छुपकर कुछ तोड़फोड़ कर देता है। दादी को पता नहीं चलता और वो बर्गर खाकर घर लौटने लगती है। अचानक हेलीकॉप्टर उड़ते समय गिर जाता है। दादी घायल हो जाती है। बंदर रोता है, लेकिन तभी डॉक्टर आकर दादी को बचा लेता है और सभी राहत की सांस लेते हैं।